बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेरे माड़ी आसूची झड़ वर्षा दिल्ली और उत्तर भारत में झड़ वर्षा आतंक और तुषारपात नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाते तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखर आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे दिल्ली और एनसीआर समेत देशर अधिकांश अंचल में गतकाली सकाळे पागरे परिवर्तन देखा मिलता दिल्ली एनसीआर अंचल में वर्षा होता बेले सिमला मनाली में चलित वर्षर प्रथम तुषारपात होइछि जम्मू काश्मीर पहाड़िया अंचल में तुषारपात होता बेले अन्य अंचल में वर्षा होइछि खराब पाग जो अनेक विमान बातिल होता बेले अनेक सड़क पथ बंद रही काश्मीर उपत्यकार गतकाली प्रबल तुषारपात जो पूरा अंचल बरफ चादर आच्छादित होता परी देखा जाउछि तेबे तुषारपात जो सड़क आकाशमार्ग में यातायात प्रभावित होती सतर्कतामूलक पदक्षेप भाव नवजुग टनेल निकट में जम्मू श्रीनगर जातीय राजपथ को बंद कर दि जाइए काश्मीर गुलमबर्ग में तुषारपात होती भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी अलर्ट अनुଯାयी पश्चिमांचल प्रभाव में दिल्ली समेत उत्तर भारत में प्रबल वर्षा तुषारपात संभावना रही वर्षा जो दिल्ली में तापमात्रा ह्रास पाई बोली आकलन कर दिल्ली एनसीआर और पंजाब हरियाणा में अनेक अंचल झड़ और वर्षा पर ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग आईएमडी अलर्ट अनुଯାयी सक्रिय पश्चिमांचल प्रभाव में आज दिल्लीर आकाश मेघुआ रहिबो एवं वर्षा हेबार संभावना रही अपराह्न में वर्षा परिमाण बढ़िबो बोली कहुछि झड़ वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ीर संभावना रही तेज रातिर आहरी बढ़िबो वर्षा यही समय घंटा प्रति पवन बेग 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर बहिबार संभावना अछि बोली कहिछि विभाग तेज गुरुवार दिल्ली में सर्वाधिक तापमात्रा 27.1 डिग्री सेल्सियस होता बेले 7 वर्ष मध्य जानुआरी सबुठ उष्म दिन भाव रेकर्ड कर तेज शुक्रवार सर्वाधिक तापमात्रा 19 डिग्री को खसी आसब और सर्वनिम्न तापमात्रा 12 डिग्री रहीपर बोली आईएमडी पक्षर कहुला अन्यपक्षे दिल्ली में वायु गुणवत्ता गुरुवार सामान्य सुधुरी देखा मिलता गुरुवार वायु गुणवत्ता सूचकांक जहाँकि AQI 302 रही जहाँकि गंभीर अत्यंत खराब श्रेणी को आसीथिला नोएडा रे AQI 293 खराब श्रेणीभुक्त होता गुरुग्राम AQI 262 रही बेले यह खराब श्रेणीभुक्त रही जानुआरी 23-24 रे वायु गुणवत्ता रही आकलन कर तेबे जानुआरी 25 रे वायु गुणवत्ता पुणी खराब श्रेणी को चलीजो गुरुवार सकाळे जम्मूर केतेक अंचल में वर्षा होता उत्तराखंड पाणीपाग विभाग वर्षा और तुषारपात नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि उत्तरकाशी डेराडून रुद्रप्रयाग और चामोली में प्रबल वर्षा तुषारपात और बागेश्वर और पिथौरागढ़ में वर्षा तुषारपात नहीं अलर्ट जारी करिछि विभाग उत्तराखंडर अनेक जिलागुड़ी कुआपथर वर्षा और पवन रहिबा नहीं येलो अलर्ट जारी करिछि वर्षा जो उत्तराखंड में जंगल निया आशंका ह्रास पाइब बोली कहुछि आउ एबेटे कमुछि शीत बढ़ुछि तापमात्रा।